ସମସ୍ତେ ଡାଟା ଅନ୍ କରିକି ରାତିରେ ରଖୁଥିବ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ଠିକ୍ ଅଛି। ସୋ ୱି ହାଭ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟେଡ୍ ଡ୍ରେନେଜ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍, ପେନିନସୁଲାର ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଏଗୁଡ଼ା ଆମେ କରୁଥିଲେ। ହଁ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ମୁଁ କହିବି, ତମମାନେ ଯେଉଁ ଗ୍ରୁପ୍ରେ କେହି ତ କାହିଁ ସେୟାର୍ କରୁନ କି ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ସଲ୍ଭ କରୁନ କି ରେ ବାପରେ, ଆରେ ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ କେହି ସଲ୍ଭ କରୁନ କି? ଆମର ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ରକ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ସରିଗଲା, ରକ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ ତ ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ସଲ୍ଭ କରିବା କଥା ନା, textbook.com ରୁ ଆଟଲିଷ୍ଟ କରିବା କଥା ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ, କି ଅଲଗା ଯେକୌଣସି ୱେବସାଇଟ୍ରୁ ବି କଲେ ଚଳିବ, କିନ୍ତୁ textbook.com ଟା ଟିକେ ଭଲ ଦେଇଛି। କୋଶ୍ଚିନ୍ ସଲ୍ଭ କର ହେଲା। ଡ୍ରେନେଜ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲେ, ଦେଖ ହିମାଳୟ ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଆଉ ପେନିନସୁଲା ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲେ ପ୍ରଥମେ। ସେକେଣ୍ଡ ପଏଣ୍ଟରେ ଲେଖିବା ହେଲା, ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଆଉ ପେନିନସୁଲା ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ର ସେକେଣ୍ଡ ପଏଣ୍ଟରେ ଲେଖ। ମେନଲି ଯେଉଁ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଗୁଡ଼ାକ, ଯେଉଁ ବେସିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଟିକେ ଲାର୍ଜ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ପେନିନସୁଲା ରିଭର୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅପେକ୍ଷା, ଆଉ ବେସିନ୍ ମାନେ ମାନେ ଗଙ୍ଗା ବେସିନ୍, ଦ ଇଣ୍ଡସ୍ ରିଭର୍ ବେସିନ୍ ଟିକେ ଲାର୍ଜର ଇନ୍ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ଆମେ ନର୍ମଦା ବେସିନ୍ କି ତାପ୍ତି ରିଭର୍ ବେସିନ୍ ହେଲା କି ଗୋଦାବରୀ ରିଭର୍ ବେସିନ୍ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ତ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ଏମାନଙ୍କର ବେସିନ୍ଟା ଟିକେ ବେଶୀ ଲେଖିଦିଅ, ଦ ବେସିନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ସ। ଆମେ ଅଡିବୁଲ ଟୁ ଏଭ୍ରି ୱାନ୍ ନା? ରାମ ଅଡିବୁଲ ସମସ୍ତେ ଶୁଣାଯାଉଛି ତ? ହଁ ସାର୍। ଆଚ୍ଛା ତ ଲେଖ ଦ ବେସିନ୍, ଦ ବେସିନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍, ଦ ବେସିନ୍ସ ଅଫ୍ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍। ଦେଖ ଆମର ଯେଉଁ ପଢ଼ା ହେଉଛି, ତମମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଖୋଜି ଖୋଜି ସଲ୍ଭ କରିବା କଥା, ଇଭିନ୍ ଦେଖିବ ଆମ ୱେବସାଇଟକୁ ଯିବ hemunda.com ରେ ସବୁ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି, hemunda.com ରେ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର କୋଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ମାନେ 2000 ଆମର ୱେସ୍ ପ୍ରିଲିମ୍ର ଯେଉଁ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ 15ରୁ 2020 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହେଲା, ସବୁଗୁଡ଼ାକ କମ୍ପାଇଲେସନ୍ କରାହେଇଛି, ସେକ୍ସନ୍ ୱାଇଜ୍ କମ୍ପାଇଲେସନ୍ କରାହେଇଛି। ମନେକର ଆମେ ଏବେ ଜୋଗ୍ରାଫି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଫିଜିକାଲ୍ ଜୋଗ୍ରାଫି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ତ ଫିଜିକାଲ୍ ଜିଓଗ୍ରାଫିରେ ଦେଖ ଆମର ଯେଉଁ ମାନେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍, ଜେନେରାଲ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ପ୍ରଥମ ଚାପ୍ଟର ଥିଲା, ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ ଫିଜିଓଗ୍ରାଫିକ୍ ରିଜନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ତାପରେ ଜିଓଲୋଜିକାଲ୍ ଟାଇମ୍ ସ୍କେଲ୍, ଜିଓଲୋଜିକାଲ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍, ତାପରେ ଡ୍ରେନେଜ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଏ ରିଲେଟେଡ୍ ବି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼ିଛି ବହୁତ ନା, ତ ସେଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖିବା କଥା ଯେ ଆଚ୍ଛା ଜେନେରାଲ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ରୁ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ଡ୍ରେନେଜ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ରୁ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ଫିଜିଓଗ୍ରାଫିକ୍ ରିଜନ୍ରୁ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ଜିଓଲୋଜିକାଲ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ରୁ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ଏମିତି ଦେଖିବା କଥା ପୁରା ଯାଇ ଖୋଜି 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 ଦେଖିବା କଥା, ଯେତେ ଦେଖ ଯିଏ ଯେତେ ଏମିତି କରିବ ତାର ସେତେ ଏକ୍ସପର୍ଟାଇଜ୍ ବଢ଼ିବ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ। ଆଗ ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ସଲ୍ଭ କର, textbook.com ରୁ ସଲ୍ଭ କର, ପ୍ଲସ୍ ସେଥିରୁ ଦେଖ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ରେ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼ିଛି, ଇଭିନ୍ ବି ଆଇଏଏସ୍ ପ୍ରିଲିମ୍କୁ ଯାଇକି ପାଷ୍ଟ ଇୟର୍ ଯେଉଁ ଆଇଏଏସ୍ ପ୍ରିଲିମ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ସବୁ ତ ମିଳିଯାଉଛି ନା ୱେବସାଇଟ୍ରେ, ତ ତାର କ'ଣ ଦେଖିବ ଆମେ ଯେତିକି ପଢ଼ା ହେଲାଣି ତା ଭିତରୁ କ'ଣ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି ହେଲା, ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ଏମିତି କଲେ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ବେସ୍ ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ବନିବ ଦିନକୁ ଦିନ। ଖାଲି ଆମେ ଖାଲି ଶୁଣିଲେ ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଆମେ କନସେପ୍ଟର କ୍ଲାରିଟି ହେଲା, କିନ୍ତୁ ତାର ଆପ୍ଲିକେସନ ବି ଦରକାର ନା କେମିତି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼ିଛି ସେଟା ଦେଖିବା ପାଇଁ, ତେଣୁ textbook.com ରୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ସଲ୍ଭ କର, ପ୍ଲସ୍ ଏଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ଦେଖି ଦେଖି ମାନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରି କର, ଦେଖ କେମିତି କୋଉ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଛି, ମଡର୍ଣ୍ଣ ଇଣ୍ଡିଆ ଆମର କେତିକି ପଢ଼ା ହେଲାଣି ତା ଭିତରୁ କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସି ଦେଖିବା, ତ ସେମିତି ସେମିତି କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆଉ ସେମିତି କରିକି ତମେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ବି କେହି ସେୟାର କରୁନ କୋଶ୍ଚିନ୍। ବେସିନ୍ ଅଫ୍ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍, ଦେଖ ଦ ବେସିନ୍ ଅଫ୍ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍, ରିଭର୍ସ ଆର୍ ଅଫନ୍ ଲାର୍ଜର, ଆର୍ ଅଫନ୍ ଲାର୍ଜ, ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଆମେ ଦେଖିବା ଗଙ୍ଗା ବେସିନ୍, ଦ ଇଣ୍ଡସ୍ ବେସିନ୍ ଏଟସେଟ୍ରା, ଗଙ୍ଗା ବେସିନ୍, ଦ ଇଣ୍ଡସ୍ ରିଭର୍ ବେସିନ୍,
ଏଠି ଲେଖ ସେମିତି ଦ ବେସିନ୍ ଅଫ୍ ପାନେନ୍ସିଆଲ ରିଭର ସିଷ୍ଟମ୍ ଆର୍ ଅଫନ୍ ସ୍ମଲ୍ ଦ ବେସିନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ପେନିନ୍ସୁଲାର ରିଭର रिवर्स आर ऑफन स्मॉल एग्जांपल जो देखा द नर्मदा बेसिन द ताप्ती बेसिन ବୁଝିଲା ତାପରେ ପଏଣ୍ଟ ଲେଖ ଦ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ସ ଆର୍ ଅଫନ୍ ଲଙ୍ଗ୍ ବିକଜ୍ ଦେର୍ ସୋର୍ସ ଇଜ୍ ଫାର୍ ଆୱେ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଓସନ୍ କାରଣ ଅଲ୍ଟିମେଟଲି ଯାଇକି ତ ଓସନ୍ରେ ଡ୍ରେନ୍ ହେବ ନା ତ ଯେହେତୁ ବହୁତ ଆଗରୁ ସେମାନେ ପ୍ରଭାବିତ ହେଇକି ଆସୁଛନ୍ତି ତ ଜେନେରାଲି ଲଙ୍ଗ୍ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ପେନିନ୍ସୁଲାର ରିଭର୍ ସେଇଟା ଲେଖିଦେଇପାର ଦୁଇ ତିନି ନମ୍ବରରେ ଦ ହିମାଳୟନ ରିଭର୍ସ ଆର୍ ଅଫନ୍ ଲଙ୍ଗ୍ ଅଫନ୍ ଲଙ୍ଗ୍ ଲଙ୍ଗ୍ ବିକଜ୍ ଦେର୍ ସୋର୍ସ ଇଜ୍ ଫାର୍ ୱେ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଓସନ୍ ବିକଜ୍ ଦେର୍ ସୋର୍ସ ଇଜ୍ ଫାର୍ ୱେ ଫ୍ରମ୍ ଓସନ୍ ଏଇଟା ଲେଖ ଦ ପେନିନ୍ସୁଲାର ରିଭର୍ସ ଆର୍ କମ୍ପାରେଟିଭଲି ସ୍ମଲର୍ ଦ ପେନିନ୍ସୁଲାର ରିଭର୍ रिवर्स आर कंपैरेटिवली स्मॉलर रिकॉर्डिंग हो चुका है रिकॉर्डिंग है ना हां रिकॉर्डिंग इज कंटिन्यू तो देखो तब पर चार नंबर को आसो चार नंबर पॉइंट है ला चार नंबर लिख लेस नंबर ऑफ रिवर्स फ्लो इनटू द ओशन मोस्ट ऑफ द रिवर्स आर ट्रिब्यूटरीज ऑफ वन और द अदर लार्ज रिवर है गुड़ा ट्रिब्यूटरी पुणी लार्ज रिवर मिसी जाइए कि आसिक फाइनाली पुरी पड़ते समुद्र में द लेस नंबर ऑफ रिवर्स लेस नंबर ऑफ रिवर्स रिवर्स कौन फ्लो इनटू द ओशन फ्लो इनटू द ओशन मोस्ट ऑफ द रिवर्स आर ट्रिब्यूटरीज ऑफ वन और द अदर लार्ज रिवर्स मोस्ट ऑफ द रिवर्स आर ट्रिब्यूटरीज ऑफ वन और द अदर लार्ज रिवर ऑफ वन और द अदर लार्ज रिवर अदर लार्ज रिवर एटी चार नंबर लिख मोस्ट ऑफ द रिवर्स फ्लो इनटू द ओशन बिकॉज ऑफ हाई पेनिनसुलर स्लोप लिख मोस्ट ऑफ द रिवर्स पेनिनसुलर स्लोप टा को पटु गिरे अरे पेनिनसुलर स्लोप टा को पटु को ईस्ट पटु को मोस्ट ऑफ द रिवर्स फ्लो इनटू द ओशन फ्लो इनटू द ओशन बिकॉज ऑफ हाई पेनिनसुलर स्लोप बिकॉज ऑफ द हाई पेनिनसुलर स्लोप अच्छा जदि पूर्वपट को स्लोप अच्छे पेनिनसुलर लैंडमास पूर्वपट को मैं प्लाट्यूटा कौन अच्छी पूर्वपट को गड़ाणी अच्छी तो नर्मदा ताप्ती कहीं पड़ते बेह बेंगल आरबीएनसी नर्मदा ताप्ती कहीं आरबीएनसी पड़े बिकज से गड़ी जाए पूर्वपटे बेह बेंगल पढ़ा कथ से आरबीएनसी कहीं पढ़ी
बिकॉज कौन भाई बिकॉज दे बिकॉज दे फ्लो इन रिफ्ट वैली बिकॉज दे फ्लो इन रिफ्ट वैली एटा यूपीएससी प्रीलिम क्वेश्चन रे पड़ी गत वर्ष तापर बथर रिवर्स तला पड़ी बोधे रिफ्ट वैली देखो ये छोटे छोटे जिनस गुडा ही परीक्षा आसो आमको आपको ही भल भाव बुझे अच्छा पांच नंबर क्वेश्चन देख पांच नंबर पॉइंट लिखो द हिमालयन रिवर्स फ्रॉम डीप वैलीज मैंने फर्म केमती हो डीप वैलीज आउ गज मैंने गंड टाइप क्रिएट करती इन देर सोर्स एरियाज लिख द हिमालयन रिवर्स द हिमालयन रिवर्स फॉर्म डीप वैलीज डीप वैलीज एंड गॉज जी ओ आर जी ई एस गॉज गॉज इन दर सोर्स एरिया सोर्स एरिया तारीख लिखो द रिवर वैलीज आर ऑफन शैलो पेनिनसुला साइड लिखो द रिवर वैलीज रिवर वैलीज आर ऑफन शैलो शैलो स्पेलिंग में निकले एस एच ए एल एल ओ डब्ल्यू शैलो तो छह नंबर पॉइंट लिखो देखो मेन परीक्षा रे ओपीएससी मेन रे से डायरेक्ट पचारे है ला? डायरेक्ट दस मार्क क्वेश्चन आसो डायरेक्ट दस मार्क क्वेश्चन डिफरेंशिएट बिटवीन पेनिनसुलर इंडियन रिवर सिस्टम और हिमालय रिवर सिस्टम पूरा डिक्टो नहीं कि छापी दबे भले हला आ जोठी जोठी टिके माने यदि क्वेश्चन टिके मॉडिफाई करके देला कि डायग्राम ड्रॉ करिया पई कोड पहिला सेटी करबो नहले किन प्राय टाइम रे देई भला देला स्ट्रेट डिफरेंस डिफरेंशिएट लिखो पूरा जो हमरो जतिका पॉइंट अछि सात आठटा खन पॉइंट आबो पूरा ताको छापी दबो स्ट्रेट नहीं कि भले विदिन एतिकी समय तुमको 6 मिनट भितर छापिबार अछि से लेवल रे स्पीड डेवलप कर राइटिंग रे विदिन 6 मिनट भीतर सब तो अच्छा एतिकी पॉइंट छापिबार अछि एही परिघात दे खाली पाठ जानिले भी हबनी स्पीड दरकार राइटिंग स्पीड बहुत एसेंशियल हला गल्ला एटा हमर गल्ला केत नंबर को पॉइंट गल्ला रे एटा 5 नंबर होला 6 नंबर को आछ छ नंबर हूँ द हिमालयन रिवर्स कवर लॉन्ग डिस्टेंस इन द प्लेन्स एंड आर नाभिगेबल देयर एटा कौन नाभिगेबल भी द हिमालयन रिवर्स कवर लॉन्ग डिस्टेंसेस इन द प्लेन्स द हिमालयन रिवर हिमालयन रिवर रिवर्स कवर लॉन्ग डिस्टेंस जेंदी गंगा नदी माने करो गुडा डिस्टेंस प्लेन रे भी होजने असला पर हिमालय तो लॉन्ग डिस्टेंसेस इन प्लेन्स प्लेन्स एंड आर नेविगेबल देयर एंड नेविगेबल देयर अरे सिरस्वता नदी सब बोल तो पानी भाई बहला नेविगेबल देयर द पेनिनसुला रिवर्स आर नॉट नेविगेबल बिकॉज ऑफ द वाटरफॉल्स ऑन देयर वे तापर एटा भी नाम माने सिरस्वता भी नुहे एला सीजनल एला ए प्रॉब्लम गोटे द द पेनिनसुला रिवर्स आर नॉट नेविगेबल लिखो द पेनिनसुला रिवर्स द पेनिनसुला रिवर्स आर नॉट नेविगेबल नेविगेबल बिकॉज ऑफ द वाटरफॉल्स ऑन देयर वे बिकॉज ऑफ द वाटरफॉल्स इन देयर वे एंड
एंड फ्लक्चुएसन अफ द क्वांटिटी अफ व्वाटर यहाँ भी आउट फ्लक्चुएसन एंड फ्लक्चुएसन फ्लक्चुएसन अफ द क्वांटिटी अफ व्वाटर क्वांटिटी अफ व्वाटर दे आर नाभिगेबल इन डेल्टा रिजन ओनली देख दे आर नाभिगेबल इन डेल्टा रिजन डेल्टा रिजन जानते डेल्टा यूसर भितर डिफरेन्स जान तो अरे डेल्टा यूसर भितर डिफरेन्स कौन फर्दर डिफरेन्स बिटवीन डेल्टा एंड यूसर कोपट रिवर गुड़ा डेल्टा फर्मेसन करती कोपट रिवर गुड़ा यूसर फर्मेसन करती देख जो रिवर गुड़ाक आसिक बे अफ बेंगल जो रिवर गुड़ा बे अफ बेंगल पड़ते डेल्टा फर्मेसन करती आउ जो रिफर गुड़ाक जाए अरेबियन सी पड़ते हैं यूज सर फर्मेसन करते कारण कौन भाई डेल्टा मान डेल्टा तो कौन यूज सर डेल्टा मैंने कौन तो अच्छा कोपट रिफर गुड़ा स्लोली स्पीड कम करे फ्लो को मानते कम मान स्पीड फ्लो हम कोपट रिफर गुड़ा ईस्टर्न सैड गुड़ा बे बेंगल पड़े फ्लोटा टी कम स्पीड हुए कि कम स्पीड हुए फ्लो भितर जो मटी गोड़ी पथर सिल्ट फिल्ट जहाँ सब आसे एगुड़ा सब आसिक फ्लो सहित कौन जो माउथ एरिया मैंने जो समुद्र में मिशन बे बेंगल जो पड़ी से एरिया डिपोजिट हुए तेनाली से एरिया गोटे कौन हुए ना गोटे सालो टाइप लैंडमास फर्मेसन हम मैंने टे अगभीर जो कौन तो फर्मेसन हम जो डेल्टा कह से माउथ रिजन डेल्टा फर्मेसन हम कि साइड बै सैड पलैस एपट सैड अरेबियन सी गुड़ा फ्लो हाई फ्लो हुए कंपेरेटिव फ्लो अधिक था हाई स्पीड फ्लो हमें फ्लोपर अरेबियान को से जा जहाँ भी डेल्टा गोड़ी पथर जहाँ सब नहीं प्रवाहित हो सबूक मानते माउथ एरिया जमिक रही पारे ना भितर को छाटे पल जाए तेनालीरिया बहुत गभर मानते माउथ रिजन बेस गभरता था इन कंपेरेटिव लेफ्ट सैड अपेक्षा तेनाली यूज सरी फर्मेसन हुए डेल्टा फर्मेसन हो पारे तेनाली सब देख नर्मदा नदी यूज सरी फर्मेसन ताप्ती नदी यूज सरी फर्मेसन एपट सैड कि सैड बै सैड से महानदी डेल्टा गोदावरी डेल्टा कृष्णा डेल्टा कावेरी डेल्टा सब डेल्टा फर्मेसन है तेनाली ओनली डेल्टा जो फर्मेसन होपट रिजन में केवल कह नाभिगेबल डेल्टा रिजन टाइम बाकी नाभिगेबल नुहे पेनिनसुला रिवर गुड़ा नेक्स्ट पॉइंट सात नंबर पॉइंट को आस सात नंबर पॉइंट है दीज रिवर मानने एपट सैड लेख कौपटेपटे हिमालय पटे लेख दीज रिवर्स फ्रम मिंडर्स मिंडर्स मानते सर्पलगर टाइप पूरा आसो दीज रिवर्स फ्रम मिंडर्स बिकज दे फ्लो थ्रू प्लेन्स व्वेर द लैंड इज कौन फ्रीएबुल फ्रीएबुल मानते सफ्ट पूरा है लिख ये सेवेन पॉइंट लिख सेवेन नंबर पॉइंट दिस रिवर्स फॉर मिंडर्स दिस रिवर्स फॉर मिंडर्स The rivers for Mindus because they flow through plains because they flow through plains where the land is friable friable means soft where the land is friable free to friable or friable जो आम कहपर सॉफ्ट SOFT सॉफ्ट से भाला सात नंबर पॉइंट रिपोर्ट लिख पेनिनसुला रिवर साइड रे द पेनिनसुला रिवर्स फ्लो थ्रो हार्ड रॉकी एरियाज देख द पेनिनसुला रिवर फ्लो थ्रो द पेनिनसुला रिवर फ्लो थ्रो फ्लो थ्रो फ्लो थ्रो कौन करे द पेनिनसुला रिवर्स फ्लो थ्रो हार्ड रॉकी एरियाज हार्ड रॉकी एरियाज तापर लेख सेवेरल रिवर्स फ्लो थ्रो रिफ्ट वैलीज जमी नर्मदा ताप्ती है सेवेरल रिवर्स फ्लो थ्रो फ्लो थ्रो रिफ्ट वैलीज फ्लो थ्रो रिफ्ट वैलीज
एंड हैव अ स्ट्रेट एंड लिनियर कोर्स एंड हैव स्ट्रेट एंड लिनियर कोर्सेस लीनियर कोर्सेस है ना. फॉर एग्जाम्पल द नर्मदा द ताप्ती एटसेट्रा जी नर्मदा दी ताप्ती एटसेट्रा डेवलप लीनियर ड्रेनेज सिस्टम डेवलप लीनियर ड्रेनेज सिस्टम ड्रेनेज सिस्टम बिकॉज दे फ्लो थ्रू रिफ्ट वैलीज बिकॉज दे फ्लो थ्रू रिफ्ट वैलीज बिकॉज दे फ्लो थ्रू रिफ्ट वैलीज. तब 8 नंबर पॉइंट लिख आठ नंबर पॉइंट लिख देख द हिमालयन रिवर्स फॉर्म ऑफन फॉर्म डेल्टा एट देयर माउथ द हिमालयन रिवर हिमालयन रिवर सब डेल्टा फॉर्मेशन रिवर रिवर्स ऑफन फॉर्म डेल्टा एट देयर माउथ्स એટલે કહો પેનિન્સ્યુલર રિવર ઓફન ફોર્મ યુઝ્યુઅલીઝ તો પેનિન્સ્યુલર રિવર ઓફન ફોર્મ યુઝ્યુઅલીઝ એસટીયુ યુઝ્યુઅલીઝ ઓર સ્મોલ ડેલ્ટા युजुअली समस्त करते केवल नर्मदा ताप्ती जोड़ा अरेबियन सी पड़े से करते बाकी गुड़ा कि डेल्टा फॉर्मेशन करते और स्मॉल डेल्टाज कि जो आम हिमालयन रिवर सिस्टम जो डेल्टा गुड़ाक कंपेरेटिव मैं बड़ है स्मॉल डेल्टाज एट देयर माउथ कारण से आगे बहुत स्लो मूव करते हिमालयन रिवर सिस्टम अच्छा ये सरला तुम 1 मिनट 8टा खंडे पॉइंट है तो ये 8टा पॉइंट भल भाव मन रखि जदि पढ़ला 10 मार्किया क्वेश्चन मेनली पढ़ाईटा जदि पढ़ा तो छापी दब जाए स्ट्रेट. अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट आम बर्तन कौन करवा हिमालय रिवर सिस्टम सब रिवर्स गुड़ाक देखा पेनिनसुला रिवर सिस्टम सब रिवर्स गुड़ाक देखा प्रथम हेडिंग दिया हिमालयन रिवर सिस्टम द हिमालयन रिवर सिस्टम द हिमालयन रिवर सिस्टम रिवर सिस्टम द हिमालयन रिवर सिस्टम देख आर कौन आस इंडस रिवर सिस्टम द गंगा रिवर सिस्टम द ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम मेनली तीन टा तो लिखि दि अंडर में कौन कौन आसभ लिख द स्टडी ऑफ हिमालयन रिवर्स कैन बी डन अंडर द फॉलोइंग रिवर सिस्टम द स्टडी ऑफ हिमालयन रिवर्स कैन बी डन अंडर द फॉलोइंग रिवर्स under the following river system the study of himalayan rivers can be done under the following river system ek number re likha the indus river system jaga me sindhu nadi ko jani river system din number hela the ganga river system the ganga river system तीन नंबर हैला द ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम ऋग्वेद रे गंगा नदी केथर स्थान पाई रे ऋग्वेद रे गंगा नदी के केथर स्थान पाई गंगा नदी कथा केथर कहै ऋग्वेद रे थोरे मात्र हैला गंगा ब्रह्मपुत्र थोरे स्थान पाई जे बेसी इंदस नदी आ सबटु बेसी कहै सरस्वती नदी उपरे हैला दुटा बर्तन नाही आउ
सरस्वती नदी उपर बेसी कह जाए लेकिन गंगा नदी उपर मात्र थरे मेंशन करा जाए ऋग्वेद रे। तुम एंशियंट इंडिया पढ़ला बेलू कहबी है एंशियंट इंडियन हिस्ट्री पढ़ला बेलू। अच्छा द इंडस रिवर सिस्टम, द गंगा रिवर सिस्टम, द ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम। प्रथम हम गोटे स्टार्ट करवा, प्रथम स्टार्ट द इंडस रिवर सिस्टम, प्रथम हेडिंग दिया द इंडस रिवर सिस्टम, द इंडस रिवर सिस्टम। इंडस रिवर सिस्टम, द इंडस रिवर सिस्टम है लेख, इट इज वन ऑफ द लार्जेस्ट रिवर बेसिन्स ऑफ द वर्ल्ड, इट इज वन ऑफ द लार्जेस्ट रिवर बेसिन ऑफ द वर्ल्ड। इज वन ऑफ द लार्जेस्ट रिवर बेसिन ऑफ द वर्ल्ड, द इंडस इज द लार्जेस्ट रिवर इन द इन दिस रिवर सिस्टम। एथरे गुडा रिवर्स अछन दी, तो इंडसटा मुख्य नदी एथरे जे लार्जेस्ट लेख, द इंडस इज द लार्जेस्ट रिवर इन दिस रिवर सिस्टम, द इंडस इंडस इज द लार्जेस्ट द इंडस इज द लार्जेस्ट रिवर इन दिस रिवर सिस्टम। तापर द झेलम है द चेन्नई ऑफ द रवि द बायस द सतलेज आर इट्स ट्रिब्यूटरीज लिखि द झेलम ट्रिब्यूटरी मैंने शाखा नदी मैंने गुड़ा जाकि सहित मिशी द झेलम द चेन्नई ऑफ द झेलम द चेन्नई ऑफ द रवि सब रिभर लिख दी लगे है दी रवि द बायस द सतलेज एंड इट्स द सतलेज आर इट्स कौन आर इट्स ट्रिब्यूटरीज एंड द सोर्स ऑफ ओरिजिन ऑफ द इंडस इज नियर कोटी मानसरोवर लेक इन तिब्बत लिखी जाता है तो पॉइंट करके लिख नेक्स्ट पॉइंट रे लेख द सोर्स ऑफ ओरिजिन ऑफ द इंडस द सोर्स ऑफ ओरिजिन ऑफ द इंडस सब एटा भल भाव बुझ पहला क्वेश्चन आसुच्छे कौट ओरिजिन इंडस इज नियर द मानसरोवर लेक इज नियर द मानसरोवर लेक मानसरोवर लेक है मानसरोवर लेक इन कौटी तिब्बत रे इन तिब्बत फर्स्ट ऑफ ऑल इट फ्लोज इन द नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन तुम लिख मुझे चित्र ड्र करी है लिखी जाती फर्स्ट ऑफ ऑल आउट पॉइंट करके लिख फास्ट एटा कौन फास्ट अफ अल इट फ्लोज इन नर्थ वेस्ट डिरेक्शन देन इट कट्स थ्रू द हिमालयज एंड एंटर्स इंडिया लेख फास्ट अफ अल इट फ्लोज इन द नर्थ वेस्ट डिरेक्शन इट फ्लोज इन नर्थ वेस्ट डिरेक्शन नर्थ वेस्ट बुझ पार्चर एट ईस्ट एटला वेस्ट एटला नॉर्थ एटला साउथ मैंने यही डायरेक्शन में एमती प्रवाहित हो प्रथम एमती प्रवाहित हो तापर एम देखिए पास कट कर तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन देन इट कट्स थ्रू द हिमालयज देन इट कट्स थ्रू द हिमालयज थ्रू द हिमालयज
थ्रू द हिमालयज एंड एंटर्स इंडिया एंड एंटर्स इंडिया एंटर्स इंडिया जगह ना कौन जो एंटर कर जगह ना कौन करे इंडिया नियर डामचौक लिखी जन जगह ना नियर डामचौक नियर डाम डी ए एम सी एच ओ के सी एच ओ के डामचौक मन रख ये जगह एंट्री मार्च इंडिया को डामचौक नियर डामचौक द इंडस इज एन एंटीसीडेंट रिवर देख लिखा था द इंडस इज एन एंटीसीडेंट रिवर द इंडस इज एन एंटीसीडेंट रिवर एंटीसीडेंट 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 रिवर which forms like which forms से 5181 इतने मीटर है deep deep जो गॉर्ज गोटे गंडा टाइप रो 5181 मीटर deep gorge by cutting the Ladakh range by cutting the Ladakh range by cutting the Ladakh range at the place called Bunji BUNZI hela at the place called Bunji ramon rakho Bunji एटा कौटी बुंजीटा कौटी नॉर्थ ऑफ द नंगा पर्वत है लिखे कमा देखिए लिखी नॉर्थ ऑफ नंगा पर्वत एन एन जी ए नंगा पर्वत नॉर्थ ऑफ नंगा पर्वत है जब कह ये गोटे क्वेश्चन आस एंटीसीडेंट रिवर माने कौन एंटीसीडेंट माने कौन रे एंटीसीडेंट माने दीज रिवर्स एक्जिस्टेड एक्जिस्टेड इवन बिफोर द हिमालयन रेंजेस वेर अपलिफ्टेड बुझी हो जी दीज रिवर्स ओरिजिनेट इन द तिब्बतन साइड बियॉन्ड द माउंट रेंजेस ऑफ हिमालय ए लिखि दे था एज वेल एंटीसीडेंट रिवर माने कौन उ लिखले एंटीसीडेंट गोटे नोट करके सैड गोटे नोट बन दे छोट नोटे नोट करके ब्राकेट करके रखीद एंटीसीडेंट रिवर माने कौन नोट गुड कर छोट लिखीद एंटीसीडेंट रिवर माने कौन एंटीसीडेंट रिवर लेख जो लिखी जो लिखा एंटीसीडेंट लिख एंटीसीडेंट जो एंटीसीडेंट लिखी मान लिख एंटीसीडेंट रिवर माने कौन लिख माने हला दीज रिवर्स एक्जिस्टेड लिख दीज रिवर एक्जिस्टेड दीज रिवर्स एक्जिस्टेड एक्जिस्टेड इवन बिफोर द हिमालयन रेंज वेर अपलिफ्टेड इवन बिफोर द हिमालयन रेंज रेंज कौन अपलिफ्टेड अपलिफ्ट हिमालय टू कोरोना मैंने सब अपलिफ्टेड दिज रिवर्स ओरिजिनेट इन बेतन साइड बियॉन्ड द कौन बियॉन्ड द कौन माउंट रेंजेस ऑफ हिमालय जान चुके हैं कौन ये तो क्या लिख दिया एंटीसीडेंट रिवर दिज रिवर्स एक्जिस्टेड इवन बिफोर द हिमालयन रेंज अपलिफ्टेड हिमालय रेंज पहाड़ हवा पूर्व मैंने सब एक्जिस्ट कर अच्छा सरला तापर लिख लिख इट एंटर्स पाकिस्तान नियर चिल्लाज जगह ना होती चिल्लाज लिख इट एंटर्स पाकिस्तान मैंने इंडस रिवर इट एंटर्स पाकिस्तान नियर चिल्लाज CHILLAS it comes out of the mountains
एट अटक लेख इट कम्स आउट ऑफ द माउंटेन्स कम्स आउट ऑफ द माउंटेन्स एट अटक एट अटक टू फ्लो ऑन द प्लेन्स टू फ्लो तो माउंटेन रेंज भितर अटक जगह बाहर कर फ्लो अटक पर फ्लो मैं प्लेन एरिया स्टार्ट अटक टू फ्लो ऑन द प्लेन्स हुए आर द काबुल रिवर मिट्स विथ इट फ्रॉम द राइट आमर जो आम पढ़ले कौटा कहल द झेलम है चेनम है रबी बायस सतलेज एगुड़ा सब आम सैड रू मैं भारत सैड रु मिशन मानते ईस्टर्न सैड रू है रिवर ईस्टर्न सैड रिबुटरी एगुड़ा पुणी सेपट सैड रु मानतेपट आम लेफ्ट सैड आम पटे लेफ्ट सैड ना सेपट रईट सैड हे इंदर रिवर पाकिस्तान सैड सेपट सैड रु तेपट सैड रु कि मिसी काबुल रिवर देख ये लेख ऑन द प्लेन्स हुए आर द काबुल रिवर मिट्स विथ इट फ्रॉम द राइट मिट्स विथ इट एटा भी ट्रिब्यूटर राइट साइड रु है मिट्स विथ इट फ्रॉम द राइट आर आई जी एस टी ओके राइट तो लेख पंचनद पंचनद बुझ तो आम सतलेज पांच टांग नदी ना सतलेज से अनुसार तो पंजाब ना है ना पंजाब पांच टांग नदी बोली लेख द पंचनद जॉइंट्स इट बिफोर मिथानकोट द आ गए पॉइंट कर ये द पंचनद मान जो बायस चेनब एगुट सब पांच टांग द पंचनद एन ए डी नहीं एन ए डी द पंचनद जॉइंट्स इट बिफोर मिथानकोट ओके बिफोर मिथानकोट तपर लेख द पंचनद इज द जॉइंट इज द पंचनद मान आम कही पारे पांच टांग नदी मिसिकी तुम देखिए मुझे चित्र ड्र करी सब गुड़ा लास्ट को मिसी सतलेज रिवर सहित आ सतलेज डायरेक्ट मिसी सतलेज हो पारे कह चेनम नदी सहित गोटे नदी में मिसिकी फाइनाल से इंदर सहित मिसा लिखिद पंचनद कह द पंचनद मेनली सतलेज रिवर सहित मिसिकी सब गुड़ा डायरेक्टली सतलेज सहित मिसी था सतलेज जा फाइनाल क्या सहित मिसी इंदर सहित मिसी ये पॉइंट लिख कौन लिखे यहाँ पंचनद जॉइंट्स इट बिफोर मिथानकोट तापर लिख द पंचनद इज द जॉइंट रिवर करेंट लिख द पंचनद इज द जॉइंट रिवर करेंट ऑफ ऑल द फाइव रिवर्स ऑफ पंजाब केमिति कौन कौन देख पंजाब किए दैट इज द सतलेज द बायस तापरे द रबी द चेनब एंड द झेलम है पांच टांग नदी मिसिकी गोटे सिंगल नदी हो लास्ट को मिशन इंदस सहित द इंदस ड्रेन्स इंटू द अरेबियन सी कौटी एट कराची लेख आउट पॉइंट लेख ये कराची जगह कराची पाखे मिसी क्या सहित अरेबियन सी द इंदस ड्रेन्स इंटू अरेबियन सी द इंदस ड्रेन्स इंटू द अरेबियन सी उड़ी एट कराची बा ईस्ट ऑफ कराची एट ईस्ट ऑफ कराची सी ईस्ट ऑफ कराची टा को प्रोविंस रे पाकिस्तान रो टा को प्रोविंस कराची टा को प्रोविंस रे सिंध रे हैला
ପାକିସ୍ତାନର ଯେଉଁ ସିନ୍ଧ ପ୍ରୋଭିନ୍ସ ଅଛି, ତା'ମର ଏଠି ରାଜ୍ୟକୁ ସେମାନେ ପ୍ରୋଭିନ୍ସ କହୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସେଠି ତାଙ୍କ ସିନ୍ଧ ପ୍ରୋଭିନ୍ସରେ ହେଉଛି କରାଚି ଅଛି, କରାଚି ତାଙ୍କ କ୍ୟାପିଟାଲ ତ ସେଇଟାରେ କ'ଣ ତ ଦ ଇଣ୍ଡସ୍ ଡ୍ରେଞ୍ଚ ଇନ୍ ଦ ଆରବିଆନ୍ ସି ଇଷ୍ଟ ଅଫ୍ କରାଚି। ଆଚ୍ଛା ମୁଁ ଟିକେ ଡ୍ର କରିବି ଟିକେ, ଜଷ୍ଟ ଖାଲି ଫିଗରଟା ଗୋଟେ ମାଇଣ୍ଡରେ ପିକ୍ଚରାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଟିକେ ଡ୍ର କରିଥାଏ। ତମ ପାଖରେ ଯଦି ଦୁଇ ପ୍ରକାର ପେନ୍ ଥିବ ତ ୟୁଜ୍ କରିବ, ଦୁଇ ତିନି ଟିକେ ଡିଷ୍ଟିଙ୍ଗୁଇଶ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେଲା। ଦେଖ ମନେକର ଆମେ ଡ୍ର କରିବା, ଏଇଟା ମନେକର ହେଲା ଇଣ୍ଡିଆ, ଇଣ୍ଡିଆ ଏମିତି ନା, ମୁଁ କହିଲି ପିଓକେ ଡ୍ର କରିଦେଉଛି ହେଲା, ପିଓକେ ଆମ ସାଇଡ଼ରେ ନା ଡ୍ର କରିଦେଉଛି। ମୁଁ ନର୍ଥ ସାଇଡ଼ଟା ଖାଲି ଡ୍ର କରୁଛି, ସବୁ ଆମକୁ ଦରକାର ନା, ଖାଲି ଏଇ ସାଇଡ଼ଟା ଦରକାର, ସେଥିପାଇଁ ଡ୍ର କରୁଛି ସାଇଡ଼। ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା ଆମ ଇଣ୍ଡିଆ ନର୍ଥ ସାଇଡ଼ଟା ହେଲା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଗୋଟେ ଡ୍ର କରୁଛି। ଦେଖ ଗୋଟେ ପେନ୍ ମନେକର ଆମ ଇନ୍ଦସ୍ ରିଭର, ଇନ୍ଦସ୍ ରିଭରଟା ଆମର ହିମାଳୟ ଏପଟୁ ତିବତରୁ ବାହାରିକି ଆସି, ମୁଁ ପ୍ରଥମେ କହିଲି ନର୍ଥ ୱେଷ୍ଟ ଡିରେକ୍ସନ, ଏଇ ଡିରେକ୍ସନରେ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରବାହିତ, ଏଇଟା ହେଲା ମନେକର ତିବତ, ଏଠୁ ବାହାରିଲା ଏଇ ଡିରେକ୍ସନରେ ପ୍ରବାହିତ ହେବ ହେଲା। ତ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ଦସ୍, ଇନ୍ଦସ୍ ରିଭର, ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ କୋଉ ରିଭର, ଇନ୍ଦସ୍, ଇନ୍ଦସ୍ ରିଭର। ତ ଏଇଟା ପ୍ରବାହିତ ହେଲା, ତାପରେ ଏଇଟା ଯିବ କେଉଁଠି, ଏମିତି ହେଇକି ଏଇଟା ପାକିସ୍ତାନରେ ମିଶିବ, ଯାଇକି ଭିତରେ ବସିଲା ହେଇକି ଏମିତି ଏମିତି ହେଇକି ଏଇଟା ଯାଇକି ମିଶିଛି କେଉଁଠି, ବେ ବେଙ୍ଗଲରେ କରାଚିରେ ଏମିତି ଯାଇଛି, କରାଚି ଯାଇ କରାଚିରେ ଯାଇକି ବେ ବେଙ୍ଗଲ ସହିତ ମିଶିଛି, ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଗୋଟେ ଏଭଳିଆ ପ୍ରବାହିତ ହେଇଛି। ତାପରେ ଦେଖ ତାପରେ ଆମର ଆସିବ ଝେଲମ ନଦୀ, ରବି ନଦୀ, ଏଇଟା ସବୁ ବାୟସ ନଦୀ ଆଉ ସତଲେଜ ହେଲା। ତ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖ, ସତଲେଜ ଭାରତ ବାହାରୁ ଆସିଛି, ମାନେ ତିତିପତ୍ରରୁ ସତଲେଜ ପ୍ରବାହିତ ହେବ କେଉଁଭଳିଆ, ଦେଖ ଏଠୁ ମନେକର ଏଇଠୁ ଆମର ଆସି ସତଲେଜ, ସତଲେଜ ପ୍ରବାହିତ ହେଲା ଭାରତ ବାହାରୁ ଆସିଲା, ସତଲେଜ ହେଲା, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ସତଲେଜ, ସତଲେଜ SUT, ସତଲେଜ ସ୍ପେଲିଂ କେମିତି କିରେ, SATLUJ, SATLUJ ହେଲା, SAT ସତଲେଜ, ସତଲେଜ। ତାପରେ ବାୟସ ରିଭର ଏଠୁ, ତ ଏଇଠୁ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିଆ ଭିତରୁ ଏଇଟା ବାୟସ ରିଭର ଏଠୁ ପ୍ରବାହିତ ହେବ, ଏଇଟା ଯାଇକି ଆସୁଦ ମିଶିଛି କାହା ସହିତ, ସତଲେଜ ସହିତ, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ବାୟସ, ବାୟସ ହେଲା BEAS, ବାୟସ ରିଭର, ବାୟସ ରିଭର ରବି। ତାପରେ ରବି ନଦୀ ଦେଖ ଏଠି କେମିତି ପ୍ରବାହିତ ହେଇଛି, ପ୍ରଥମେ ଆସିବ ଝେଲମ, ଏଠି ମୁଁ ଲେଖିଦେଉଛି ପ୍ରଥମେ ଝେଲମ, ଝେଲମ ଏମିତି ଏମିତି ଆସିଲା, ଏମିତି ପ୍ରବାହିତ ହେଇଛି ହେଲା, ଝେଲମ ହେଲା, ଝେଲମ ନଦୀ। ତ ଝେଲମ ସହିତ ଆସିକି ମିଶିଛି କେଉଁଠି, ଚେନ୍ନମ, ଝେଲମ ସହିତ ଚେନ୍ନମ, ଏଠି ହେଲା ଝେଲମ, ହେଲା ଚେନ୍ନମ। ତ ପୁଣି ରବି ନଦୀ ଯାଇକି ମିଶିଛି କାହା ସହିତ, ତ ଝେଲମ ଆସି ମିଶିଲା ଚେନ୍ନମ ସହିତ, ରବି ନଦୀ ବି ମିଶି ଯାଇଛି ଚେନ୍ନମ ସହିତ ହେଲା, ଇଏ ଏ ଦିନ ପ୍ରବାହିତ ହେଲା। ତ ପ୍ରଥମେ ଝେଲମ, ତାପରେ ଚେନ୍ନ ମିଶିଲା, ଆଙ୍କର ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋରେ ଆସିକି ମିଶିଲା ରବି, ଦେଖ ଭଲସେ ବୁଝ ଏଇଟା କିଏ କାହା ସହିତ ମିଶିଛି। ଦେଖ ପ୍ରଥମେ ଆସିଲା ଚେନ୍ନ, ଚେନ୍ନ ମିଶିଲା କାହା ସହିତ, ଦେଖ ଏଇଟା ହେଲା ଚେନ୍ନ, ଚେନ୍ନ ଆସିଲା ଏମିତି, ତା ସହିତ ସରି ଝେଲମ ଆସିକି ମିଶିଲା ଚେନ୍ନ ସହିତ, ଚେନ୍ନ ଏଇଟା ଚେନ୍ନ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି, ଦେଖ ଏଇଠି ହେଲା ରବି ନଦୀ ଆସିକି ଆଙ୍ଗ ଦୁଇଟାଙ୍କ ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ଯେଉଁ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଥିଲା ତା ସହିତ ଆସିକି ରବି ନଦୀ ମିଶିଲା ହେଲା, ରବି ନଦୀ ମିଶିଲା ପରେ ଏଇ ଯେଉଁ ତିନିଟାଙ୍କର ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ଆସିକି ମିଶିଲା ଆ ସହିତ ହେଲା, ଆଙ୍ଗ ସହିତ ମିଶିଲା, ତ ଇଏ ତାପରେ ଇଏ ଇଏ ଦୁଇଟାଙ୍କର ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋ ପ୍ରବାହିତ ହେଲା, ଏ ଟୋଟାଲ ପାଞ୍ଚଟାଙ୍କ ମିଶିକି ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋଟା ଠିକ୍ ପ୍ରବାହିତ ହେଲା। ସେଇଟା ମୁଁ ଏଇଟା କହୁଛି ପଞ୍ଚ ନଦୀ, କାରଣ ପାଞ୍ଚଟାଙ୍କ ମିଶିକି ତାଙ୍କ ପୁରା ପାଞ୍ଚ ନଦୀର ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋଟା ଆସିକି ଇନ୍ଦୋ ସହିତ ମିଶିଲା, ବୁଝିହେଲା, ବୁଝା ପଡ଼ିଲା କି। ତ ଏଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ହେଲା, ଏଇଟା ହେଲା ଆମର ଇନ୍ଦୋସ ରିଭର, ଇନ୍ଦୋସ। ଆଉ ଯେହେତୁ ଏଇ ଟୋଟାଲ ଯେତେ ରିଭର ଅଛନ୍ତି ଆଙ୍କ ଭିତରେ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ନଦୀ ଇନ୍ଦୋସ, ଫାଇନାଲି ସମସ୍ତେ ଇନ୍ଦୋସ ସହିତ ମିଶିଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଆମେ କହୁଛୁ ଇନ୍ଦୋସ ରିଭର ସିଷ୍ଟମ।
ଆମେ ଯେହେତୁ ଇଣ୍ଡିଆ ତରଫ ପଳାଉଛନ୍ତି ଆମେ ଏପଟ ସାଇଡ଼ରୁ କିଏ ମିଶିଛି ଆମର ଏଇଟା ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ନୁହେଁ। ଏପଟ ସାଇଡ଼ ଆସିକି ଯେଉଁ ମିଶିଛନ୍ତି ଆମର କିଏ ସେ କାବୁଲ ନଦୀ ଇଏ ଫେସ ମିଶିଛନ୍ତି ଆମର ଏଇଟା ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ଼ ସେପଟ ପ୍ରତି ଆମେ ନୁହଁ, ଆମର କେବଳ ଆମ ସାଇଡ଼ଟା ଦେଖିବା। ଆମ ସାଇଡ଼ରୁ ସବୁ ଏମାନେ ଯାଇକି ମିଶିଛନ୍ତି ଏହା ସହିତ ଇଣ୍ଡସ୍ ରିଭର ସିଷ୍ଟମ ସହିତ ହେଲା। ତ ଏଇ ପୁରା ସିଷ୍ଟମ ତମେ ଦେଖିଲ ଦୁଇଟା ରିଭର ହିଁ ବାହାରୁ ଆସିଛି, ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡସ୍ଟା ଆଉ ସତଲେଜଟା, ଆଉ ବାକି ସବୁ ଇଣ୍ଡିଆରୁ, ଝେଲମ୍ ବି ଇଣ୍ଡିଆରୁ, ଚେନବ ବି ଇଣ୍ଡିଆରୁ, ରବି ବାଏ ସେଗୁଡ଼ା ସବୁ ଇଣ୍ଡିଆ ଭିତରୁ ଅରିଜିନେଟ୍ ହେଇଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଦୁଇଟା ରବି ଦୁଇଟା ନଦୀ ବାହାରୁ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡସ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ସତଲେଜ। ଏଇ ଡାଇଗ୍ରାମଟା ଡ୍ର କରିଦିଅ ଟିକେ। ଏ ଡାଇଗ୍ରାମଟା ଡ୍ର କରିଦିଅ, ଦେଖ ଏଇଠି ଏଇଟାକୁ କେବେ ଭୁଲ କରିବନି। ଏଇଠି ଗୋଟେ ତମେ ଗୋଟେ ଭିତରକୁ କରିଦେଇଛି ତ ମୋତେ ଲାଗୁଥିବ, ଦେଖ ଏଇ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ମିଶିଛି ରବି ନଦୀରେ ମୁଁ ଲେଖିଛି ନା ଏଇଠି ଦେଖ, ଏଇଟା ଅଛି, ଏଇଟା ଚେନ୍ନାପଟ ଯାଇକି ଆସୁ ତ ମିଶିଛି ଏମିତି, ଏଇଟା ପୁରା ରବି ନଦୀ ଯାଇକି ଏଇ ଦୁଇଟାଙ୍କର ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋର ଯାଇକି ମିଶିଛି ଏଠି ହେଲା, ରବି ନଦୀ ଆଙ୍କ ଦୁଇଟାଙ୍କର ଜଏଣ୍ଟ ରବି ନଦୀ ଏଠି ଯାଇକି ମିଶିଛି। ତାପରେ ଏଇ ତିନିଟା ଯାକ ଜଏଣ୍ଟରେ ମିଶି ଯା ସହିତ ଏମାନେ ତାଙ୍କର ମିଶି ଯାଇଛନ୍ତି, 22 ମିଶି 47 ସେ ତାଙ୍କର ମିଶି ଯାଇଛି। ଡ୍ର କରିସାରିଲ କି? ଡ୍ର କରିସାରିଲ? ତାପରେ ଲେଖ, ସମସ୍ତେ ଡ୍ର ସରିଲା? ଆରେ ସମସ୍ତେ ଡ୍ର କରିସାରିଲ? ଓକେ ତାପରେ ଲେଖ, ତାପରେ ଲେଖ, ତାପରେ ଲେଖ ତ ଝେଲମ ସବୁ ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟାରୀ ବିଷୟରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଲାଇନ୍ ଲେଖିବା। ପ୍ରଥମେ ଝେଲମ ବିଷୟରେ ଲେଖ, ପ୍ରଥମେ ତ ଝେଲମ ନା, ଝେଲମ ଚେନବ ରବି 22 47 ତା ଝେଲମ ଲେଖ। ତ ଝେଲମ ଇଜ୍ ଦ ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟାରି ଅଫ୍ ଦ ଇଣ୍ଡସ୍, ଲେଖ ଦି ଝେଲମ ଇଜ୍ ଦ ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟାରି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡସ୍, ଦି ଝେଲମ ଦ ଝେଲମ ଇଜ୍ ଦ ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟାରି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡସ୍, ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟାରି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡସ୍, ଇଟ୍ ଅରିଜିନେଟ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଶେଷନାଗ ଲେକ୍ ନିୟର୍ ଦ ଭେରିନାଗ, ଯେଉଁଟାକି ହେଉଛି କାଶ୍ମୀର ପାଖରୁ। ଲେଖ ଇଟି ଅରିଜିନେଟ୍ସ, ଇଟ୍ ଅରିଜିନେଟ୍ସ, ଇଟ୍ ଅରିଜିନେଟ୍ସ, ଇଟ୍ ଅରିଜିନେଟ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଶେଷନାଗ ଲେକ୍, ଫ୍ରମ୍ ଦ ଶେଷନାଗ, ଇଟ୍ ଅରିଜିନେଟ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଶେଷନାଗ ଲେକ୍ ନିୟର ଭେରିନାଗ, ନିୟର ଭେରିନାଗ, ଭେରିନାଗ ରହୁଛି ସାଉଥ୍ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ କାଶ୍ମୀର, ଏଇଟା ହେଉଛି ସାଉଥ୍ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ, ସାଉଥ୍ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ କାଶ୍ମୀର, ସାଉଥ୍ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ କାଶ୍ମୀର, ସାଉଥ୍ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ କାଶ୍ମୀର, ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ ଥ୍ରୁ ଏ ନ୍ୟାରୋ ଗର୍ଜ, ଲେଖ ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ, ରେ ପାକିସ୍ତାନକୁ ବାହାରି ଆସିଛି ନା, ଲେଖ ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ, ଆଉ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ କରିକି ଲେଖ, ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ ଥ୍ରୁ ଏ ନ୍ୟାରୋ ଗର୍ଜ, କ'ଣ ଏଇଟା ହେଉନି, ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ ଇଟ୍ ରିଚେସ୍ ପାକିସ୍ତାନ ଥ୍ରୁ ଏ ନ୍ୟାରୋ ଗର୍ଜ, ଥ୍ରୁ ଏ ନ୍ୟାରୋ ଗର୍ଜ, ଥ୍ରୁ ଏ ନ୍ୟାରୋ ଗର୍ଜ ଆଫ୍ଟର ଫ୍ଲୋଇଂ ଥ୍ରୁ ଦ ଉଲୁର ଲେକ୍, ଲେଖ ଆଫ୍ଟର ଫ୍ଲୋଇଂ ଥ୍ରୁ, ଆଫ୍ଟର ଫ୍ଲୋଇଂ ଥ୍ରୁ, ଫ୍ଲୋଇଂ ଥ୍ରୁ ଦ ଉଲୁର ଲେକ୍, ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଏଲ୍ ଏ ଆର୍ ଉଲୁର ଲେକ୍, ଭେରି ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏଇଟା, ଆଟ୍ ଉଲୁର ଲେକ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ନିୟର ଶ୍ରୀନଗର, ହ୍ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ନିୟର ଶ୍ରୀନଗର, ଶ୍ରୀନଗର ଏନ୍ ଏ ଜି ଏ ଆର୍, ହ୍ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ନିୟର ଶ୍ରୀନଗର। ଦେଖ ଇଟ୍ ଜଏନ୍ସ ଚେନ୍ନବ, ତାପରେ ଜଣେ ଯାଇକି ଚେନ୍ନବ ସହିତ ମିଶିଛି ନା, ତାପରେ ଲେଖ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଜଏନ୍ସ ଚେନ୍ନବ, ଜଏନ୍ସ ଚେନ୍ନବ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଜଏନ୍ସ ଚେନ୍ନବ ନିୟର ଝାଙ୍ଗ ଇନ୍ ପାକିସ୍ତାନ, କେଉଁ ଜାଗାରେ ମିଶିଛି, ନିୟର ଝାଙ୍ଗ, ଜେ ଏଚ୍ ଏ ଏନ୍ ଜି, ନିୟର ଝାଙ୍ଗ ଇନ୍ ପାକିସ୍ତାନ।
इट इज जॉइंट चेनाब नियर झांग इन पाकिस्तान द इन दिस वे इट इज अल्सो ए ट्रिब्यूटरी ऑफ चेनाब हम कह परबा जेला जाय कि चेनाब सहित मिसी हम कह परबा इन दिस वे इन दिस वे इट इज अल्सो ए ट्रिब्यूटरी ऑफ चेनाब हला इट इज अल्सो इज अल्सो ए ट्रिब्यूटरी ट्रिब्यूटरी ऑफ कोन चेनाब तापर लेखा गला तापर चेनाब लेख देख द चेनाब इज मेड अप ऑफ टू स्ट्रीम कॉल द चंद्रा एंड द भागा भागा कारण यहाँ मुझे लिखी चेनाब चित्र शो करनी लिखि दि लेख द चेनाब इज मेड अप ऑफ टू स्ट्रीम्स कॉल द चंद्रा एंड द भागा द चेनाब लेख द चेनाब इज मेड अप ऑफ टू स्ट्रीम द चेनाब इज मेड अप ऑफ मेड अप ऑफ टू स्ट्रीम है ना टू स्ट्रीम कॉल द चंद्रा एंड द भागा दिज टू मीट एट तांडी नियर कैलंग लेख दिज टू मीट एट तांडी ए चंद्रा चंद्रा और भागा दिटा मिस को तांडी पाखे मिस लेख दिज टू मीटर तांडी दिज टू मीट एट तांडी मीटर तांडी है तांडी नियर कैलंग नियर कौटी कैलंग के वाई एल ओ एन जी नियर कैलंग दिज टू स्ट्रीम ओरिजिनेट फ्रॉम द स्नो कवर्ड पीक्स ऑफ द हिमालय इन हिमाचल प्रदेश लेख दिज टू स्ट्रीम्स ओरिजिनेट टू स्ट्रीम्स ओरिजिनेट ओरिजिनेट फ्रॉम द स्नो कवर्ड पीक्स ऑफ द हिमालयस of the Himalayas in Himachal Pradesh Himachal Pradesh hala the Chenab is the largest tributary of the Indus likhi dio the Chenab is the round line karo the Chenab is the largest tributary the Chenab is the largest tributary of Indus अफ कौन अफ द इंदस अफ द इंदस राउंड लाइन कर द चेनाब इज द लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी अफ द इंदस लिख द रबी रबी नगर लिख द रबी ओरिजिनेट नियर द रोहतांग पास इन कुल्लू हिल्स अफ द हिमाचल प्रदेश लिख द रबी ओरिजिनेट्स द रबी ओरिजिनेट्स फ्रम उड़ी नियर द रोहतांग पास आर एच सॉरी आर ओ रोह रोहतांग रोहतांग आर ओ एच टी एन जी रोहतांग पास इन कुल्लू हिल्स कुल्लू मनाल तो ना शुणी ना कुल्लू हिल्स इन कुल्लू हिल्स ऑफ हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश द रबी ड्रेन्स हावे द व्वाटर बिटवीन जब पचारे कौ कौ रेज भितर कौ कौ मैं माउंटेन रेज भितर लिख द रबी एट पॉइंट कर ये द रबी देख द रबी ड्रेन्स हावे द रबी ड्रेन्स हावे
ड्रेन्स अवे द वाटर बिटवीन द धौलाधार एंड पीरपंजाल रेंज ड्रेन्स अवे द वाटर तमाने आई दुटा रेंज भितर प्रवाहित हो वाटर बिटवीन को रेंज के धौलाधार एंड पीरपंजाल रेंज धौलाधार एंड द पीरपंजाल रेंज बिटवीन द धौलाधार दी लगे सब बिटवीन द धौलाधार एंड द पीरपंजाल रेंज पीर पंजाल रेंज पीर पंजाल रेंज ओके धौलधार एंड पीर पंजाल रेंज तब नेक्स्ट पॉइंट लिख द बायस ओरिजिनेट फ्रॉम द बायस कुंड नियर द रोहतांग पास लिख द बायस ओरिजिनेट्स ओरिजिनेट्स फ्रॉम द बायस कुंड फ्रॉम कौटी फ्रॉम द बायस कुंड BES बायस कुंड नियर द रोहतांग पास नियर द रोहतांग पास ROHANG रोहतांग रोहतांग पास है बायस कुंड नियर द रोहतांग पास इट इज जॉइन द सतलेज ये सतलेज सहित मिसीजी देख इट इट इज जॉइन द सतलेज इट जॉइन द सतलेज नियर ए प्लेस कॉल्ड हरिके इन पंजाब भेरी भेरी इंपोर्टेंट हरिके बैरेज आप पढ़ा सही है इट इज जॉइन द सतलेज नियर ए प्लेस कॉल्ड हरिके नियर ए प्लेस कॉल्ड हरिके एच ए आर आई के नियर ए प्लेस कॉल्ड हरिके है नियर ए प्लेस कॉल्ड हरिके इन पंजाब इंडियास लॉन्गेस्ट कैनाल देख ये पॉइंट करके लिख लिख इंडियास लॉन्गेस्ट कैनाल इंडियास लॉन्गेस्ट कैनाल लॉन्गेस्ट कैनाल द इंदिरा गांधी कैनाल ये द इंदिरा गांधी कैनाल द इंदिरा गांधी कैनाल इंडियास लॉन्गेस्ट कैनाल द इंदिरा गांधी कैनाल हाज बीन ड्रन आउट फ्रॉम हाज बीन ड्रन आउट लिख हाज बीन ड्रन आउट फ्रॉम द कन्फ्लुएंस ऑफ द ये जो मैंने बायस रिवर और सतलेज जो मिसी से कन्फ्लुएंस गुट आसी है ड्रन आउट फ्रॉम द कन्फ्लुएंस फ्रॉम द कन्फ्लुएंस फ्रॉम द कन्फ्लुएंस ऑफ द टू कॉल्ड हरिके बैरेज कन्फ्लुएंस ऑफ द टू कॉल्ड कौन कि कॉल्ड हरिके बैरेज हरिके एच ए आर आई के बैरेज कॉल्ड हरिके बैरेज ओके बुझिपाल आम हरिके बैरेज पढ़ा आप भेरी भेरी इंपोर्टेंट है जो आम लॉन्गेस्ट कैनाल हो सब इंदिरा गांधी कैनाल यू बैरेज रू मैं जो नदी मिशन से बैरेजा बनी तो सही ड्र कर पा तो ये हरिके बैरेज तापर लिख नेक्स्ट पॉइंट लिख गोटे एड कर द सतलेज ओरिजिनेट फ्रॉम द राकास लेक नियर द मनसरोवर लेक लिख सतलेजटा बाहर ना तिब्बतु इंदस भी तिब्बत सतलेज भी तिब्बत लिख सतलेज लिख ये द सतलेज भेरी भेरी इंपोर्टेंट है सब पॉइंट गुड़ा इंपोर्टेंट द सतलेज ओरिजिनेट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द राकास फ्रॉम द राकास आर ए के ए एस राकास लेक नियर द मनसरोवर लेक नियर द जोड़ा देखते जोड़ा तो जानते तिब्बत बाहर सब आंटीसीडेंट हिमालय पूर्व भी थे तेनाली राकास नियर द कौन मनसरोवर लेक नियर द मनसरोवर लेक लिख दिया मनसरोवर लेक नियर द मनसरोवर लेक लेख इट इज एन आंटीसीडेंट रिवर यहाँ हूँ कौन ना इट इज एन आंटीसीडेंट रिवर
इन एंटीसीडेंट रिवर, इट इज एन एंटीसीडेंट रिवर हुई कट्स थ्रू द हिमालयज, लेख हुई वेरी वेरी इंपोर्टेंट लाइन, हुईज कट्स थ्रू द हिमालयज, कट्स थ्रू द हिमालयज, हुई कट्स थ्रू द हिमालयज आट सिपकिला, ला मान पास है आट सिपकिला, एस एच आई पी के आई सिपकी सिपकिला, ए ला मान है पास, पी एस एस सिपकिला है हिमालयज आट सिपकिला एंड एंटर्स इंडिया, एंटर्स इंडिया है बुझला। तो बर्तमान जो पांचटांग नदी झेलम नदी चेनम नदी रवि बायस सतलेज ता विषय टिके टिके जानीगले। बर्तमान आम काम हो सब नदी मान जो भैली मैं रिवर भैली जो प्रोजेक्ट सब बना है विषय जानवा जमीन की भाकरा नांगल प्रोजेक्ट है भाकरा नांगल प्रोजेक्ट इंदिरा गांधी प्रोजेक्ट, इंदिरा गांधी प्रोजेक्ट राजस्थान कैनल इंदिरा गांधी कैनल जो आम कौन द पोंग प्रोजेक्ट है बहुत गुट प्रोजेक्ट अच्छे जमीन चामेरा प्रोजेक्ट द थेन प्रोजेक्ट द नाफ्था झाकरी प्रोजेक्ट द सलाल प्रोजेक्ट द बागलीहार प्रोजेक्ट द दूरहस्ती प्रोजेक्ट बागलीहार दूरहस्ती तुलबुल एगुड़ाक तो मानने एगुड़ा तो सब सब एक्जाम मानक बहुत प्रिय मैंने सब मैंने सब सब एक्जाम पकाउं द बागलीहार प्रोजेक्ट द दुलहस्ती प्रोजेक्ट द तुलबुल प्रोजेक्ट द यूरी प्रोजेक्ट है एगुड़ा सब देखा टी टे तो फास्ट आम देवा आम देख लेख रिभर भैली प्रोजेक्ट लिंक टू हेडिंग दि रिभर भैली प्रोजेक्ट हेडिंग दि रिभर भैली प्रोजेक्ट लिंक द इंदस रिभर सिस्टम बा इंदस सिस्टम लिखी देखा रिभर भैली प्रोजेक्ट लेको रिवर वैली प्रोजेक्ट, रिवर वैली प्रोजेक्ट, रिवर वैली प्रोजेक्ट लिंक द इन द सिस्टम, लिंक्ड विद द इन द सिस्टम, विद द इन द सिस्टम, इन द सिस्टम लिंक्ड विद द इन द सिस्टम कौन कौन देखिए फास्ट गोटे ए रे लेख फास्ट हूँ आम कौन द भाकरा नंगल प्रोजेक्ट वेरी वेरी इंपोर्टेंट द भाकरा नंगल प्रोजेक्ट भाकरा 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 नंगल प्रोजेक्ट भाकरा नंगल प्रोजेक्ट अच्छा ये लेख इट इज इंडियाज लार्जेस्ट मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट इट इज इंडियाज इंडियाज लार्जेस्ट लार्जेस्ट मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट रिवर वैली प्रोजेक्ट एथेर कौन है ना दुटा ड्याम गोटे भाकरा गोटे नंगल लेख टू ड्यम्स अन् सतलेज हाव बीन बिल्ड टू ड्यम्स लेख टू ड्यम्स अन् द सतलेज अन् द सतलेज टू ड्यम्स अन् द सतलेज हाव बीन बिल्ड बिल्ड कोठी आट भाकरा एंड नंगल आट भाकरा एंड नंगल है द भाकरा डैम इज द सेकेंड हाइस्ट डैम इन द वर्ल्ड वेरी वेरी इंपोर्टेंट ये बहुत थोड़ा क्वेश्चन पढ़ सारा ओपीएस प्रिलिम्स भी थोड़े पढ़ सारा लिख द भाकरा डैम यू गोटे पॉइंट करके आई एम पी कर द भाकरा डैम लेख द भाकरा डैम द भाकरा डैम एटा भेरी इंपोर्टेंट एटा पढ़ी सारे अलरेडी प्रेरिंग में भाकरा डैम इज द सेकेंड हाइस्ट डैम इन द वर्ल्ड इज द सेकेंड हाइस्ट डैम इन द वर्ल्ड सेकेंड हाइस्ट डैम इन द वर्ल्ड आम हीराकुदरा कौन किए
ହୀରାକୁଦରା କ'ଣ ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ ଡ୍ୟାମ୍ ହେଲା, ଏଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ହାଇଷ୍ଟ ଡ୍ୟାମ୍। ତ ମୋତେ କହିବ କୋଉଟା ତ ଏଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ହାଇଷ୍ଟ ବୋଲେ ଫାଷ୍ଟ ହାଇଷ୍ଟ କୋଉଟା ତା ମାନେ ସେକେଣ୍ଡ ହାଇଷ୍ଟ ଡ୍ୟାମ୍ ଦବ ନା। ଆରେ ଫାଷ୍ଟ ହାଇଷ୍ଟ କୋଉଟା କୋଉଟା ଟିହିରି ସାର୍, ପିଲଗିର ଟିହିରି ସାର୍, ଟିହିରି ତେହେରି ଡ୍ୟାମ୍ଟା ଫାଷ୍ଟ ହାଇଷ୍ଟ ଦେଖିକି କହିବ ମୋତେ। ଦ ବାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍ ଇଜ୍ ଦ ସେକେଣ୍ଡ ହାଏଷ୍ଟ ଡ୍ୟାମ୍ ଇନ୍ ଦ ୱାର୍ଲ୍ଡ। ତାପରେ ଲେଖ ଇଟ୍ସ ହାଇଟ୍ କେତେ, ଆମେ ଦେଖିବା ଇଟ୍ସ ହାଇଟ୍, ଇଟ୍ସ ହାଇଟ୍ ଇଜ୍ 226 ହେଲା, ଇଟ୍ସ ହାଇଟ୍ ଇଜ୍ 226 ମିଟର ଏବଭ୍ ଦ ରିଭର୍ ଲେବଲ୍ ହେଲା, କେତେ ଏବଭ୍ ଦ ରିଭର୍ ଲେବଲ୍, 226 ମିଟର ଏବଭ୍ ଦ ରିଭର୍ ଲେବଲ୍ ଆଣ୍ଡ 518 ମିଟର ଏବଭ୍ ଦ ସି ଲେବଲ୍ ଆଣ୍ଡ 518 ମିଟର ଏବଭ୍ ଦ ସି ଲେବଲ୍। ତାପରେ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଲେଖ, ଏଇଟା ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇଣ୍ଡିଆସ୍ ହାଏଷ୍ଟ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଡ୍ୟାମ୍। ଲେଖ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇଣ୍ଡିଆସ୍, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇଣ୍ଡିଆସ୍ ହାଏଷ୍ଟ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଡ୍ୟାମ୍, ହାଏଷ୍ଟ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଡ୍ୟାମ୍, ଗ୍ରାଭିଟେସିଓନାଲ୍ ଡ୍ୟାମ୍ ଲେଖି ଅନଲାଇନ୍ କର, ହାଏଷ୍ଟ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଡ୍ୟାମ୍ ହେଲା। ହାଇଡ୍ରୋଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍, ଲେଖ ହାଇଡ୍ରୋଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍, ହାଇଡ୍ରୋଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ଇଜ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର ଫର୍ ଇରିଗେସନ୍ ଇଜ୍ ସପ୍ଲାଇଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ନଙ୍ଗଲ ଡ୍ୟାମ୍, ଭେରି ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଆଣ୍ଡ ୱାଟର ଫର୍ ଇରିଗେସନ୍, ୱାଟର ଫର୍ ଇରିଗେସନ୍ ଇଜ୍ ସପ୍ଲାଇଡ୍ କୋଉଠୁ, ଫ୍ରମ୍ ଦ ନଙ୍ଗଲ ଡ୍ୟାମ୍, ଫ୍ରମ୍ ଦ ନଙ୍ଗଲ ଡ୍ୟାମ୍, ନଙ୍ଗଲ ଡ୍ୟାମ୍, ନଙ୍ଗଲ ଡ୍ୟାମ୍। ତାପରେ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଲେଖ, ପଞ୍ଜାବ ହରିୟାଣା ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ଲେଖ ପଞ୍ଜାବ ହରିୟାଣା ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ଆଣ୍ଡ ରାଜସ୍ଥାନ ଆର୍ ଇଟ୍ସ ବେନିଫିସିଆରିଜ୍। ଲେଖ ପଞ୍ଜାବ ହରିୟାଣା ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ଆଣ୍ଡ ରାଜସ୍ଥାନ ଆର୍ ଇଟ୍ସ ବେନିଫିସିଆରିଜ୍, ପଞ୍ଜାବ ହରିୟାଣା ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ଆଣ୍ଡ ରାଜସ୍ଥାନ ଆର୍ ଇଟ୍ସ ବେନିଫିସିଆରିଜ୍। ତାପରେ ପଏଣ୍ଟ ଲେଖ, ଦ ରିଜର୍ଭର୍ ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍, ଦ ରିଜର୍ଭର୍ ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍, ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍, ଦ ରିଜର୍ଭର୍ ନିୟର୍ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍ ଇଜ୍ ନେମ୍ଡ ଦ ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଇଜ୍ ନେମ୍ଡ ଦ ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, GOBIND ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ସିଚୁଏଟେଡ୍ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ହେଲା। ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର ଏଇଟା ଅଛି ଯେଉଁଟା ଆମର କ'ଣ କହିବା ରିଜର୍ଭରଟା, ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର ରିଜର୍ଭରଟା ଏଇଟା ଇଜ୍ ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍ ହେଲା। ଦ ରିଜର୍ଭର୍ ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଭାକ୍ରା ଡ୍ୟାମ୍ ଇଜ୍ ନେମ୍ ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ସିଚୁଏଟେଡ୍ ଇନ୍ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ। ଟିକେ ଚିତ୍ରଟା ଡ୍ର କରିଦିଅ ଗୋଟେ, ଦେଖ ଯଦି ଆମେ କରିବା ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର କ'ଣ, ଏଇଟା ଆମର ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ଦେଖ ଏଇଠି ମୁଁ ଡ୍ର କରୁଛି ଏମିତି, ହେଲା ଯଦି ଆମେ କରିବା
ଏପଟେ ପଞ୍ଜାବ ତଳେ, ଏଇଟା ପଞ୍ଜାବ। ଏପଟେ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ। ତ ଆମର କ'ଣ ହେଇଛି ଦେଖ, ତ ସତଲେଜ ରିଭର ଆସିଛି, ସତେଜ ସତଲେଜ ରିଭର ଏଠୁ ତିବତରୁ ବାହାରିଛି, ଏଣ୍ଟ୍ରି ମାରିଲା, ଏଣ୍ଟ୍ରି ମାରିଲା, ଏମିତି ଏମିତି ଗଲା, ଏମିତି ଏମିତି ହେଇକି ଏଇଟା ଗଲା, ଗଲା ସତଲେଜ ରିଭର, ସତଲେଜ ରିଭର। ତାପରେ ସତଲେଜ ରିଭରରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ବାଇଶ ରିଭର ଆସିକି ମିଶିଛି, ବାଇଶ ରିଭର, ବାଇଶ ରିଭର ଆସିକି ମିଶିଛି ହେଲା। ତ ମେନ୍ ହେଲା ଦେଖ, ମୁଁ କ'ଣ କହିଲି ଯେ ଆମର ଯେଉଁଟା, ମୁଁ କ'ଣ କହିଲି କି ଯେଉଁ ଆମର ମିଶିଛି ଦୁଇଟା ଯାଙ୍କ ରିଭର, କେଉଁଠି ମିଶିଛନ୍ତି କିରେ, ଦୁଇଟା ଯାଙ୍କ ରିଭର କେଉଁଠି ମିଶିଛନ୍ତି, କେଉଁଠି ମିଶିଛନ୍ତି ଆସିକି, ଆଉ ଦୁଇଟା ରିଭର କେଉଁଠି ମିଶିଛନ୍ତି, ଭାକ୍ରା ମାନେ ଆମର ବାଇଶ ରିଭର ଆଉ ଇଏ ରିଭର ସତଲେଜ ରିଭର କେଉଁଠି ମିଶିଛନ୍ତି, ହାରିକେ ଜାଗାରେ ପଞ୍ଜାବରେ ହେଲା, ହାରିକେ ଜାଗାରେ ମିଶିଛନ୍ତି, ତ ଦେଖ ଏଇଟା ଆମର ନଙ୍ଗଲ ଭାକ୍ରା ଏଇ ଯୋଉ ଆସିକି ମିଶିଛନ୍ତି ଦେଖ ଏଇଠି, ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ଭାକ୍ରା ଜାଗା, ନା ଭାକ୍ରା, ଭାକ୍ରା ନଙ୍ଗଲ, ଭାକ୍ରା ପାଖରେ ଏଇଠି ଯୋଉ ଡ୍ୟାମଟା ହେଇଛି ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଗୋବିନ୍ଦ ସାର ଡ୍ୟାମ କହିବା, ଏଇ ରିଜର୍ଭ ରହିଛି, ଏଇ ଯୋଉ ରିଜର୍ଭଟା ଅଛି ଏଇଠି ହବ କ'ଣ, ଏଇ ଯୋଉ ରିଜର୍ଭ ରହିଛି ଦିସ୍ ଇଜ୍ କ'ଣ ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର, ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର ବୁଝିଲା, ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର। ଏଇଟା ହେଲା ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର। ଆଚ୍ଛା ତାପରେ ଲେଖ, ଏଇଟା ସରିଲା ତ, ତ ଭାକ୍ରା, ଭାକ୍ରା ଭାକ୍ରା ଲେଖିଲା ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଭାକ୍ରା ଏ ପ୍ଲେସ୍ ଟୁ, ନା ଏଠି ନଙ୍ଗଲ, ତ ଭାକ୍ରା ନଙ୍ଗଲ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଏଠି ହେଇଛି, ତ ଗୋବିନ୍ଦ ସାଗର ଡ୍ୟାମ ଏଠି, ମେନଲି ଭାକ୍ରା ଯେଉଁ ହେଇଛି ଏଠୁ ଆମର ହାଇଡ୍ରୋଲିସିଟି ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ହେଉଛି, ଏଠୁ ଆମର ମେନଲି କ'ଣ ଇରିଗେସନ୍ ପାଇଁ ପାଣି ଦିଆଯାଉଛି ହେଲା, ଆଉ ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା ଗଲା ଭାକ୍ରା ନଙ୍ଗଲ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଗଲା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଇନ୍ଦିରା ଗାନ୍ଧୀ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଆଉ ରାଜସ୍ଥାନ କ୍ୟାନାଲ, ଆଚ୍ଛା ଆମେ ଏଇଟା ସରିଲା, ଆଉ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଦ ଇନ୍ଦିରା ଗାନ୍ଧୀ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଅର୍ ଦ ରାଜସ୍ଥାନ କ୍ୟାନାଲ, ଏଇଟା ଆଜି ସରିଲା ଆମର କୋଉଟା ଭାକ୍ରା ନଙ୍ଗଲ ସରିଲା, ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଇନ୍ଦିରା ଗାନ୍ଧୀ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଅର୍ ଦ ରାଜସ୍ଥାନ କ୍ୟାନାଲ, ଇନ୍ଦିରା ଗାନ୍ଧୀ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଅର୍ ରାଜସ୍ଥାନ କ୍ୟାନାଲ।
द इंदिरा गांधी द इंदिरा गांधी प्रोजेक्ट और द राजस्थान कैनल राजस्थान कैनल है ना कमिंग क्लास देखियो कमिंग क्लास देखियो है ना।